जंगल के बीचों बीच एक विशाल साल का पेड़ खड़ा था। उसकी जड़ों के पास बहती थी एक छोटी सी जलधारा और ऊपर से सूरज की किरणें शाखाओं के बीच से छनकर जमीन पर सुनहरे धब्बों की तरह बिखर जाती थीं। सुबह होते ही पक्षियों की चहचहाहट और हवा की हल्की सरसराहट पूरा जंगल जीवंत कर देती थी। उसी पुराने पेड़ की ऊंची शाखाओं पर रहता था एक चंचल और फुर्तीला बंदर जिसका नाम था मोंटू। मोंटू को पेड़ों से झूलना, शाखाओं पर दौड़ना और मीठे फल ढूंढना बेहद पसंद था। वह अपनी ही दुनिया में मस्त रहता था। उसी पेड़ पर लेकिन अलग शाखा पर रहता था एक रंग बिरंगा तोता जिसका नाम था टिट्टू। टिट्टू अपनी तेज सोच और मधुर आवाज के लिए जंगल में मशहूर था। जब भी वह गाता, आसपास के पक्षी और जानवर चुप होकर उसकी धुन सुनते। हालांकि मोंटू और टिट्टू एक ही पेड़ पर रहते थे, उनके बीच ज्यादा बातचीत नहीं होती। मोंटू सोचता था कि टिट्टू बहुत घमंडी है और सिर्फ खुद की तारीफ में गाता है। दूसरी तरफ टिट्टू को लगता था कि मोंटू बहुत शरारती है और हर वक्त किसी न किसी शाखा से झूलता रहता है। इस गलतफहमी के कारण दोनों एक दूसरे से दूर दूर रहते थे। फिर एक दिन दोपहर को मौसम अचानक बदल गया। आसमान में काले बादल छा गए, हवा तेज होने लगी और कुछ ही देर में आंधी ने पूरे जंगल को हिलाकर रख दिया। पेड़ की कमजोर शाखाएं टूटने लगी, पत्तियां उड़ने लगी और जानवर अपने अपने ठिकानों में छिप गए। टिट्टू का छोटा सा घोंसला ऊंची शाखा पर था। आंधी इतनी तेज थी कि घोंसला हिलने लगा। टिट्टू ने उसे अपने पंखों से संभालने की कोशिश की, लेकिन हवा बहुत ज्यादा ताकतवर थी। कुछ ही क्षणों में घोंसला टूटकर नीचे गिर गया और टिट्टू भी उसके साथ झाड़ियों पर आ गिरा। मोंटू ने यह देखा और बिना एक पल गंवाए नीचे कूदा। उसने झाड़ियों को हटाया और टिट्टू को बाहर निकाला। आंधी शांत होने के बाद टिट्टू ने धीमी आवाज में कहा, धन्यवाद मोंटू। मोंटू ने टूटे हुए घोंसले को देखा और बोला, चिंता मत करो, मैं तुम्हारे लिए नया घोंसला बनाऊंगा। टिट्टू हैरान होकर बोला, क्या तुम घोंसला बना सकते हो? मोंटू मुस्कुराया, नहीं, लेकिन दोस्ती में जितना सीखना पड़े उतना सीख लेना चाहिए। अगले कुछ दिनों तक मोंटू लगातार मेहनत करता रहा। वह टहनियां इकट्ठा करता, नरम पत्तियां लाता और छाल के रेशों से ढांचा बनाता। टिट्टू उसे समझाता कि घोंसला बाहर से मजबूत और अंदर से मुलायम होना चाहिए ताकि बारिश और हवा दोनों से सुरक्षा रहे। धीरे धीरे घोंसला तैयार हो गया। अब तूफान चलने पर भी वह टस से मस नहीं होता था। टिट्टू भावुक होकर बोला, मोंटू, मैंने तुम्हें गलत समझा था। मोंटू हंसकर बोला, और मैंने भी।